आज फिर लेके आए हैं आपके लिए काफी ही मजेदार और काफी ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि हर वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिलता रहे दोस्तों। यदि हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो करना ना भूले दोस्तों और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए दोस्तों। ऐसे ही ये आपको बताऊं कि सबसे पहले यदि आपके फोन में साउंड की प्रॉब्लम हो रही है, आपका साउंड में कंपन की आवाज आ रही है, जैसे आप कोई म्यूजिक सुन रहे हैं तो उसमें फटी उटी आवाज आ रही है, या आपका साउंड पपर कर रहा है, या आपके साउंड में क्लियर आवाज नहीं आ रही, बात करने में क्लियर आवाज नहीं आ रही, तो कुछ ऐसी सेटिंग के बारे में बताएंगे जो आपका चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों देख सकते हैं जो साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले अपने सेटिंग में चले जाएंगे दोस्तों। यहाँ पे आपको अपने फोन को स्क्रॉल करके अपने सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे। जैसे ही सेटिंग वाले ऑप्शन पे जाएंगे दोस्तों तो आपको इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा होगा। जब इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा होगा दोस्तों तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि साउंड वाइब्रेशन का जो ऑप्शन दिया है आपको इस पे आपको क्लिक कर देंगे। जैसे ही साउंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है दोस्तों तो यहाँ पे इस तरीके का इंटरफेस आपके फोन में आ जाएगा। जब इस तरीके का इंटरफेस आएगा तो वहाँ पे आपको मीडिया का जो ऑप्शन दिया है आपको इसको चेक कर लेना कहीं बंद तो नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ जाता है दोस्तों, देख सकते हैं कि वॉल्यूम बटन फंक्शन का जो है इसको हमेशा ध्यान रखिए कि यह मीडियम वॉल्यूम पे रहना चाहिए। यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं रिंगटोन वॉल्यूम पे नहीं, मीडियम वॉल्यूम पे आपको रखना है। यहाँ पे इस तरीके से रख दीजिए। और यहाँ पे ऐप सर्टिफाइड वॉल्यूम का है, इसको आपको हमेशा देख लीजिएगा, हमेशा बंद रहना चाहिए। और उसके बाद आपको यहाँ पे आ जाइएगा कि यहाँ पे मेरिंग साउंड का जो यहाँ पे देख सकते हैं मेरिंग साउंड का ऑप्शन दिया है, इस पे आपको क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे इस तरीके का इंटरफेस खुलकर आएगा आपके सामने। जब इस तरीके का इंटरफेस खुलकर आएगा आपके फोन के सामने दोस्तों तो इसमें आपको देख लेना है कोई बंद तो नहीं है। यहाँ पे हर चीज आपको ऑन करके रखना है, बस टच साउंड को आपको ऑफ कर देना है। बाकी सब चीज यहाँ पे डायल पैड, लॉक स्क्रीन, स्क्रीनशॉट, डिलेक्शन और साउंड जो भी है आपको ऑन करके रखना है। इसके बाद आपको यहाँ से बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे साउंड इफेक्ट सेटिंग का जो ऑप्शन दिया है, यहाँ पे देख सकते हैं साउंड इफेक्ट का जो यहाँ पे देख सकते हैं ना कि साउंड इफेक्ट सेटिंग का जो ऑप्शन दिया है दोस्तों तो इस पे आपको क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे सबसे मेन इंपॉर्टेंट सेटिंग दोस्तों यहाँ पे ये हो जाता है कि आपको जो करंट डिवाइस है वो स्पीकर पे हमेशा यहाँ पे देख सकते हैं ना करंट डिवाइस जो है आपको स्पीकर पे करना है। और यहाँ पे अब सिलेक्ट साउंड प्रोफाइल आप और रियलिटी का ऑप्शन जो दिया है तो आपको यहाँ पे जो चार ऑप्शन दिख रहे होंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं स्मार्ट पे रखना है। क्या क्या करना है पे यहाँ पे स्मार्ट पे रखना है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको चेक कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं ना इस तरीके से आपको चेक कर लेना है और सारी सेटिंग ऑन रहेगी तो इस तरीके से आप अपने फोन में अपने से ही अपने साउंड की जो प्रॉब्लम है उसको दूर कर सकते हैं। यदि दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर कीजिए, अपने दोस्तों को साथ जरूर शेयर कीजिए। कमेंट में